दोस्तों, खांसना एक सामान्य बीमारी है, लेकिन जब यह लंबे समय तक बना रहता है तो यह आपके लिए एक परेशानी का सबब बन जाता है। इसके अलावा यह आपको सार्वजनिक जीवन में भी परेशानी पैदा करने लगती है। यह एक ऐसी समस्या है जो कभी भी किसी को भी हो सकती है। जब भी मौसम में जरा सा भी बदलाव होता है तो सबसे पहले उसका असर हमारे शरीर पर होता है और सर्दी खांसी जैसी बीमारी हमें जकड़ लेती है। सर्दी होने से हमारा नाक गला सभी बंद हो जाता है और हमें सांस लेने तक में कठिनाई होने लगती है। कई बार सर्दी तो ठीक हो जाती है, लेकिन खांसी लंबे समय तक हमें परेशान करती ही रहती है और ये खांसी बिना कफ के सूखी होती है। हालांकि खांसी को ठीक करने के लिए त्वरित उपाय में लोग कफ सिरप का भी इस्तेमाल करते हैं, जो त्वरित राहत प्रदान करती है, लेकिन खांसी से स्थायी राहत पाने के लिए घरेलू उपाय सबसे असरदार होते हैं। इस वीडियो में खांसी के घरेलू उपाय के बारे में विस्तार से बताया गया है, जो आपके खांसी को ठीक करने के लिए रामबाण इलाज सिद्ध होंगे। खांसी दो प्रकार की हो सकती है, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। सूखी खांसी से किसी तरह का थूक या बलगम नहीं निकलता। इस प्रकार की खांसी नाक या गले के विषाणुजनित संक्रमण के दौरान होती है। सूखी खांसी से ये एहसास होता है कि जैसे हमारे गले में कुछ अटक गया हो और खांसने के बावजूद भी निकल ना रहा हो। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इसी दर्दनाक सूखी खांसी के बारे में और साथ ही जानेंगे खांसी के घरेलू उपाय और इससे निजात पाएंगे। इन घरेलू नुस्खों को आजमाने से न सिर्फ आप अपनी सूखी खांसी से राहत पा सकते हैं, बल्कि किसी भी प्रकार के केमिकल युक्त दवाएं लेने से बच सकते हैं। यह नुस्खों खांसी के लिए रामबाण इलाज है। सूखी खांसी कई कारणों से हो सकती है। इसके सही कारण को पहचानने से उचित इलाज करना आसान हो जाता है। इसलिए सूखी खांसी खत्म करने के उपाय जानने से पहले आइए जान लेते हैं सूखी खांसी होने के कारण क्या है। नाक और गले की एलर्जी खांसी होने के कारण आपको सूखी खांसी हो सकती है। आपको अगर अस्थमा या टीबी जैसे सांस की बीमारियां हैं तो यह भी एक वजह बन सकती है आपकी सूखी खांसी का। अगर आपको सर्दी, फ्लू या किसी प्रकार का वायरल इन्फेक्शन हो जाए तो यह एक बड़ा कारण बन सकता है आपकी सूखी खांसी का। यदि किसी व्यक्ति को फेफड़ों का कैंसर है तो उससे सूखी खांसी होती रहती है। हाई ब्लड प्रेशर के इलाज के लिए खाई गई दवाई खाने से भी आपको सूखी खांसी की शिकायत हो सकती है। नाक जब ज्यादा बलगम बनाती है तो वो बलगम गले में चला जाता है, जो खांसी होने की वजह बनता है। शहद सूखी खांसी को दूर करने के लिए आपको दिन में 1 चम्मच शहद 3 बार ले तो आपको राहत मिलेगी। शुद्ध शहद में ऐसे एंजाइम होते हैं जो खांसी से राहत दिलाते हैं। शहद में कई तरह के औषधीय गुण होते हैं जो इसे खांसी का रामबाण उपाय बनाता है। गर्म पानी 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर सुबह शाम गरारा करने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। जब आप नमक मिले पानी से गरारा करते हैं तो गले का दर्द और खांसी ठीक होने लगती है। काली मिर्च को भी खांसी के लिए एक सफल घरेलू उपाय माना जाता है। काली मिर्च अपने औषधीय गुणों के लिए जाना जाता है। इसका गुण सूखी खांसी पर भी लगाम लगाता है। काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर खाने से गले को आराम मिलता है और सूखी खांसी से राहत मिलती है। मसाला चाय तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय सूखी खांसी को दूर करने में सबसे अच्छी मानी जाती है। तो बनाएं बढ़िया मसाला चाय और पाएं खांसी से छुटकारा। तुलसी का काढ़ा, तुलसी के पत्तों को पीसकर रस निकाल लें, फिर उसमें अदरक और शहद मिलाकर पिएं। इससे आपकी सूखी खांसी दूर हो जाएगी। अदरक का काढ़ा पीना एक बहुत पुराना तरीका है खांसी को दूर भगाने का। अदरक को पानी में अच्छी तरह से उबालकर उसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 3 बार पीने से आपको सूखी खांसी से राहत मिलेगी। हल्दी में कई आयुर्वेदिक गुण होते हैं।
इससे सूखी खांसी के इलाज में इस्तेमाल करने के लिए आधा कप पानी उबालें, उसमें एक छोटा चम्मच हल्दी और एक छोटा चम्मच पिसी काली मिर्च का मिक्स कर लें। आप चाहें तो इसमें दालचीनी भी डाल सकते हैं। इसे उबालें और फिर इसे धीरे धीरे इसका सेवन करें। यह करने से जल्द ही आपको आराम मिलेगा गले में और सूखी खांसी खत्म हो जाएगी। नींबू 2 चम्मच नींबू के रस में 1 चम्मच शहद मिक्स करके इसे दिन में 4 बार लें। इससे गले की खराश दूर होगी और आपको सूखी खांसी से राहत मिलेगी। लहसुन एक एंटीबैक्टीरियल पदार्थ है जो गले की खांसी को तुरंत ही गायब करने में मदद करता है। 1 कप में 2 या 3 लहसुन की कलियों को उबालें। जब पानी हल्का ठंडा हो जाए तब इसमें शहद मिलाकर पीने से सूखी खांसी में जल्द आराम मिलता है। प्याज आधा चम्मच प्याज के रस में 1 छोटा चम्मच शहद मिक्स करें और इसे दिन में 2 बार लें। सूखी खांसी को गैर उपयोगी कफ के रूप में परिभाषित किया जाता है। यह जलन करने वाली होती है और गले में खराश पैदा करती है, इसलिए अगर आपको ज्यादा दिन तक खांसी रहे तो उसे डॉक्टर से संपर्क करें। यह सभी घरेलू उपाय खांसी के लिए रामबाण उपाय माना जाता है। यदि आप उपरोक्त उपायों को रोजाना सेवन करते हैं तो आप कभी भी खांसी से परेशान नहीं होंगे। इसके अतिरिक्त इन घरेलू उपायों के कोई दुष्प्रभाव नहीं होते हैं। हालांकि यदि खांसी की स्थिति लंबे समय तक बनी रहती है तो फिर आपको इसके लिए डॉक्टर से अपना चेकअप करवाना चाहिए।